सिंपल एक्यूप्रेशर पॉइंट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई नई वीडियो पहुंचती रहे। आज के इस वीडियो में मैं आपसे हिचकी के बारे में बात करने वाली हूँ। कभी कभी अचानक बहुत हिचकी आने लगती है और वो रुकती नहीं है, तो चलिए वो देख लेते हैं वो कौन सा पॉइंट है जिसे हम प्रेस करके उसे रोक सकते हैं। तो ये हाथ का उल्टा हिस्सा है और इस पे आपको पॉइंट बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो ये दोनों उंगलियों के बीच में एक अगर आप लाइन बना ले, ये लाइन आपको बनानी नहीं है, सिर्फ मैं आपको डायग्राम से समझा रही हूँ कि आपको किस जगह पे प्रेस करना है। तो ठीक आपको यहाँ पर प्रेस करना है जब तक कि आपको हिचकी आ रही है। और अगर आपको हिचकी बहुत ज्यादा आ रही है और थोड़ी थोड़ी देर में शुरू हो जाती है तो आप यहाँ पर मेथी का दाना लगा सकते हैं, या अगर आपको एक्यूप्रेशर में मैग्नेट के बारे में पता है तो आप इसे सिरिएट कर सकते हैं। तो आप इस पॉइंट को प्रेस करें और जो हिचकी आपकी अनकंट्रोल वे में आ रही है या बहुत ज्यादा आ रही है वो इस पॉइंट से कंट्रोल हो जाएगी। तो ये बहुत छोटा सा सिंपल सा पॉइंट है हिचकी के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक करें और अगर इसको किसी की जरूरत हो तो शेयर करें। थैंक यू।